अगर डॉक्टर के पास नहीं जाना है तो सुनिए। पहला, गुड़ के चावल खाने से कभी खांसी और गले में खराश नहीं होती। दूसरा, कद्दू को काटकर आंखों पर लगाने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। तीसरा, एक मोटी रोटी बनाकर उस पर सरसों का तेल और हल्दी लगाकर मोच पर बांधने से लाभ मिलता है। चौथा, बुखार कम ना हो रहा हो तो उबले हुए चावलों का पानी पिएं। पांचवा, जामुन का इस्तेमाल दांतों में होने वाली खराबी और मुंह से आने वाली बदबू खत्म करता है। छठवां, अगर मुंह में छाले हो गए हैं तो छालों पर हरी धनिया का रस लगाने से छाले दूर हो जाते हैं।